गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं नेहा धानी आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पहाड़ की मस्ती ब्लॉग में स्वागत करती हूँ। और मैं अपनी ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ 9 बजे से। और अभी हम लोग आ रखे हैं बकरी चराने के लिए। आज हम ज़्यादा दूर नहीं आ रखे हैं, जो ऊपर मंदिर दिख रहा है आप लोगों को वो पेड़, उस मंदिर के हम नीचे आ रखे हैं चराने के लिए। और आज मैं बैग लेके आई हूँ क्योंकि यहाँ इतने श्याल है ना, जो हाथ पड़ता है वो लेके चले जाते हैं। और आज हम कहीं ज़्यादा दूर नहीं लेके आए हैं, बस फील्ड की थोड़ी सी इधर को लेके आए हैं। वो मंदिर है फील्ड के इधर को मंदिर है, तो उससे नीचे लेके आए हैं। बकरियाँ चल रही हैं, अम्मा भी यहीं पर ही है और यहाँ अंग झिमोड़े भी हैं। तो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को बकरियाँ। और आज मैं कई दिनों के बाद ब्लॉग शूट कर रही हूँ गाइस। और आप लोगों से एक ही मेरी विनती है आप लोगों से कि जो वीडियो देखता है प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाना। और जो नए हो मेरे चैनल में प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और हम आपको दिखाते हैं अपनी बकरियां। और आज हमें मड़वा भी चूटना है, नलौ काटना है, तो आप लोगों को दिखाएंगे। तो मैं दिखाती पहले अपनी बकरियां। हाँ गाइस, ये है हमारी छुन और देख यहाँ देख, जो तूने वहाँ बड़वा नहीं मारा था, वहाँ पे अभी बड़वा नहीं मारा, यहाँ देख बड़वा नहीं मारा, पेट में जाता है वो, गंदा होता है वो। हाँ अच्छा, जहर जाते है उसमें, नहीं मारते बाबू उसको। अब अपनी मम्मा से बोल रहा है वो, यहाँ देख मुझको देख, अपनी मम्मा से बोलने वाला। टाइसन ने मारा, हाँ टाइसन ने मारा, बड़वा तो ऐसा है, टाइसन ने मारा। देख इसको, देखो ध्यान से देखो इसको, इसने मारा। तो तूने नहीं मारा फिर बड़वा? नहीं मारा छोटे को, मैंने थोड़ी मारा। किसने मारा? तूने मारा ना। तूने मारा। किसने मारा? तूने मारा ना। सच्ची अच्छी बता, फिर कोई नहीं मारे बोलेगा। तूने मारा ना? हाँ तूने मारा ना। हाँ बस। तो गाइस मैं अपनी ब्लॉग को कंटिन्यू कर रही हूँ अगले दिन के 1 बजे से। और अभी मैं आ गई बकरी चराने के लिए, आ गई हूँ बकरी चरा के। और कल मैंने वीडियो शूट नहीं करा क्योंकि मेरे फ़ोन में चार्ज नहीं था। हमारे यहाँ आजकल थोड़ी बहुत लाइट का काम चल रहा है, तो लाइट नहीं आ रही है। तो आज मैं टाइसन को नहलाने वाली हूँ। और ये मेरी बातें सुन लो और कैसे देखा है मुझको। गाइस मैं आज टाइसन को नहलाने वाली हूँ। ये छुप गया आज। इस अभी नाई करेगी। नाई लड्डू, नाई नहीं करेगा। नाएगा ना। तेरे को कूड़े से लाए ना बाबा, हम तेरे को कूड़े से लाए ना, तो कूड़े से उठा के लाए ना हम तेरे को। कूड़े से बाबा, हम तेरे को कूड़े से नहीं लाए तेरे को, हम कूड़े से उठा के लाए। कूड़े से उठा के आए हम तेरे को, उठा के आए ना, कूड़े से नहीं उठा के लाए। तुझको तू दादा को कूड़े में मिला था यार बाबू, कूड़े में मिला था। नहीं मिला था फिर कूड़े में, बाजार में कूड़े में मिला था। तू दरा को मिला था, नहीं मिला था, कूड़े में नहीं मिला था। तो मिला था मेरे बाबू कूड़े में। हाँ ये नहीं मिला था ये। हाँ लाडू हो गया, बस लाडू हो गया है। ये नहीं मिला था, ये कलवा कूड़े में नहीं मिला था। ये कलवा हमारा नहीं मिला था गाइस, ये कूड़े में नहीं मिला था। अच्छा ये तो बहुत अच्छा है। ये तो फूलों की दुकान में मिला था, मैं फूलों की दुकान में ना, अब फूलों की दुकान में ना, कूड़े में नहीं मिला था ना। आज कूड़ा नहीं गया, फूलों की दुकान में। हाँ कूड़े में नहीं मिला था गाइस, फूल की दुकान में मिला था। फूल की दुकान में कौन कहता है गाइस, कुछ नहीं समझते। देखा कूड़ा कहने में कैसे समझ मेरा बुक काट के दिखोगी थी। चल ना तो गाइस मैंने अपने टाइसन को नहला दिया। जी देखो ब्योली नहलाने आ गई ना बाबू, घूमी नहीं कराई ना इसको। तो गाइस मैं इसको फटाफट साफ करती हूँ, उसके बाद मिलती हूँ। और इतनी चटकी धूप लग रही है ना,
तो गाइस मैं अपनी ब्लॉग को कंटिन्यू कर रही हूँ शाम के 5:30 बजे से, और अभी हम लोग जा रहे हैं खेत नाला काटने के लिए। हम वहीं से साथ ही साथ में पानी भर के आऊँगी। तो गाइस अभी मिलते हैं आप लोगों को आधे रास्ते में, हौला रखने के बाद खेतों में मिलते हैं। तो गाइस हम लोग पहुँच चुके हैं खेतों में, और उस समय मैं कह रही थी 5:30 बजे, पर 5:30 नहीं हो रखा है, 4:30 हुआ था। और रास्ते में इतने सारे बंदर आ रखे थे, तो अभी हम लोग पहुँच चुके हैं, मतलब थोड़ा और बचा है। ये अम्मा को देखो, इतनी कामदार अम्मा, ये इतनी कामदार, बाप रे। ये देखो खेत देखो गाइस, सारे ख़त्म हो चुके हैं। आधे से ज़्यादा खेत ख़त्म हो चुके हैं काटना लोगों का। हमारा भाई बस आधा ही खेत बच रखा है, वो भी ख़त्म हो जाएगा। अभी देखते हैं अभी होता है या कल सुबह होता है, अब जो भी होगा देख वहाँ ही जाके बताऊँगी आपको खेत में जाकर। और अभी मिलते गाइस आप लोगों को सीधा खेत में पहुँच के, लोग देख रहे हैं ना इसलिए। और आज तो नहीं, कल तक ख़त्म हो सकता है हमारा खेत। तो बहुत खेत है, मैं दिखाती हूँ, मतलब 2 खेतों है 2। तो कैसे एक खेत ये है, एक खेत ये पूरा मतलब। तो गैस ब्लॉग को शुरुआत कर रही हूँ मैं 6:30 बजे से, और अभी हम लोग जा रहे हैं। अंधेरा हो चुका है, थोड़ा कम ही हो रहा है, तो सूर्य डूब चुके हैं। और हम लोगों ने इतना खेत काट दिया, तो मैं दिखाती हूँ। तो गैस वहाँ तक काट दिया हमने, यहाँ पे से वहाँ पे तक काट दिए हम गैस, और सूर्य अस्त हो चुके हैं। तो गैस सूर्य अस्त और पहाड़ी मस्त हो चुके हैं। अब पहाड़ी घर जाके पड़ जाएंगे खाना पाना, और खाना भी पकाना होगा। खाना पकाने के बाद टन कौमा में नहीं जाना। अब चलते हैं गाइस, क्या ही करें, घर जाते हैं। उसके बाद टाइसन को घुमाना भी है। और तो बोलो आज तो एक तीर से 2 निशान हो गए, पानी भी साथ साथ भर के जाऊंगी। तो गाइस अभी मिलते हैं आप लोगों को अब सीधा घर जाने के बाद।